दे छोड़ अब छोड़ चिरी करती है मुठी में मतलब साफ तेरा कर ला बेटा ला बेटा ऐसे नहीं मैं ऐसे ही पढ़ा। अच्छा ऐसे पढ़ा मैं करूँ ना उस तरह देखना तो भरने भी तो दे नहीं ना तू मना पक मैं और पढ़ाऊँ। हाँ ला ला दे नहीं ऐसे नहीं और कैसे मैं होती ले खुद भर अपने हाथ से भरेगा नहीं तो फिर दे इधर फिर तू ऐसे नहीं अच्छा ला पकड़ना मैं होता। अच्छा ठीक है ला हाथ ऐसे रखना जवानी मार गया सरकार ना चिर हो गए तू मर से नहीं तू कहाँ जाएगा डिप्टी जाना है मुझे ऐसे कार पांव खुली ऐसे कार पांव खुली ब्रावा आवा बेना दे रुके ना पकड़ना फिर मैं दो उसे जरा इसको पकड़ इसको बहुत देर होगा ड्रामा करते हुए पकड़ इसको जरा नहीं हां ऐसे रुके छोड़ना वो बस फिर परा जल्दी नहीं तो चांटो मारूं कसम अब मैं मारूंगा कसम से मैं इसके बाद फिर 2 सुआ और भरूंगा अगर बोलने बीच भरना है फिर अगर तूने ए सुआ नहीं भराया इज्जत से तो इज्जत ना करो जल्दी देर हो गई ना कहाँ जा रहा है वो करालपुरा जाना है वो आर्मी वाले इंतजार कर रहे हैं मेरा स्कूल पे नहीं ऐसे नहीं बस परा मेरे दर्द देख तो ऐसे मामा हाथ हटा अपना ऐसे रखना हिलाना मत हिलाना हाथ छोड़ मेरा ये हाथ छोड़ बस अब मुझे भरने देना अब छोड़ दे छोड़ अब छोड़ जैसे चिरी करती है नहीं लूंगा बाल ले तू मैं नहीं रहूंगा ना इसकी खिलाफ तू क्या हंसता है मैं तुम्हारे घर चाय पीऊंगा खुद रोएगा रो पागल बना